Feeling wet, irritated, and itchy this monsoon? Bhai, it is no brainer that because of trapping of moisture during the season of monsoon, hume infections, itchiness, white discharge, abnormal discharge, rashes, pigmentation, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा बढ़ जाती है. सो इन दिस यूट्यूब वीडियो वी विल बी टॉकिंग अबाउट फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट यू कैन डू फ्रॉम द कम्फर्ट ऑफ योर ओन होम बाय योरसेल्फ टू रिमेन इन्फेक्शन फ्री दिस मॉनसून. मेक श्योर यू वॉच इट टिल द एंड. द फोर्थ वन इज ट्राइड एंड टेस्टेड पर्सनली बाय मी एंड इट्स माय फेवरेट. हेलो हेलो, वेलकम एंड वेलकम बैक. आई एम डॉक्टर मिताली राठौड, कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट प्रैक्टिसिंग सिंस 6 years. एंड ऑन दिस ब्यूटिफुल यूट्यूब चैनल वी टॉक अबाउट पीरियड्स, hormones, reproductive health, and so much more. So make sure you subscribe and hit the bell button as well. One, wear cotton undies and change them frequently. It is no brainer that satin, silk, lacy material underwears are tend to hold lot of moisture. They'll take lot of time to get dry. और उसकी वजह से वहाँ पे air circulation proper नहीं होगा. And because of that trapped moisture, you are more prone to get infections down there. Because of hot and humid environment, it will become very difficult for cloth material to get dry properly. और dryness नहीं होगी तो उससे moisture trap होके ज़्यादा infection और bacterial breeding होगी. So that can leads to irritation. Infection, itching, redness, pigmentation, so many things. So make sure you use the correct material for this monsoon and ditch the rest. And I almost got forget to mention that make sure that you are changing your undies at a frequent interval of 2 to 3 times a day. देखो बारिश में भीग के आए हो तब तो change करने ही वाले हो. But even if you are safe and dry inside the comfort of your own home, then also make sure you change, considering the fact that female vagina can release 2 to 4 ml of healthy vaginal discharge. It is very, very important to keep it dry and fresh down there. So ye change kar lena. उसके साथ साथ मेक श्योर दैट यू आर ट्रिमिंग द लेंथ ऑफ योर प्यूबिक हेयर एंड मेकिंग देम शॉर्ट वाया ट्रिमर्स और सीजर्स. जब लेंथ कम होगी तो मॉइस्चर भी कम होल्ड होगा और इन्फेक्शन के चांसेस भी कम हो जाएंगे. टू, आई गेट आस्क दिस ऑल द टाइम कि बारिश में हम पीरियड्स के लिए कौन से पीरियड प्रोडक्ट्स यूज करें. सो पर्सनली आई यूज मेंस्ट्रुअल कप अलॉन्ग विद अ पैंटी लाइनर्स. दे आर मिनिमली होल्डिंग द मॉइस्चर डाउन देयर और वहां पे इरिटेशन इचिंग बिल्कुल भी नहीं होगी. आई समटाइम्स फील दैट पैड्स कैन होल्ड लॉट ऑफ मॉइस्चर along with period blood, perspiration, pubes, तो वहाँ पे irritation और itching होने के chances हो सकते हैं. Period underwear का तो सवाल ही नहीं उठता. They tend to hold lot of moisture और 8 घंटे हम एक ही चीज मॉनसून की सीजन में यूज नहीं कर सकते. दे टेंड टू गेट रियली रियली सॉगी और फिर वो वेटनेस वाली इरिटेशन ही कुछ अलग होती है. प्लस कंसिडरिंग द फैक्ट दैट पीरियड अंडीज कैन टेक अराउंड 8 to 12 आवर्स टू गेट ड्राइड कम्प्लीटली. इतनी ड्राइनेस तो कभी मिलने ही नहीं वाली है, इतनी धूप तो आने ही नहीं वाली है कि इसको हम कम्प्लीटली ड्राई कर पाए, कंसिडरिंग द क्रॉशेट एरिया इज लोडेड विद दिस मच थिक मटीरियल. तो उसके लिए If you are comfortable, you can use a panty liner along with menstrual cup. नहीं है तो कोई बात नहीं, pads use करो. Make sure that any which product that you are changing it at a frequent interval of 4 to 5 hours. 3. Wash your undies with boiling hot water or pour a boiling hot water in the crotchet area. इससे क्या होगा कि जो vaginal discharge वहाँ पे stick हो गया है वो वहाँ से निकल जाएगा and it will take care of killing the rest of the microbes and bacteria as well. तो इससे आपको infection नहीं होगा, it will sterilize it properly. Of course, थोड़ी सी lifespan कम हो जाएगी आपकी undies की, but that is okay. अभी ये season में हम पूरे time आप टेलकम पाउडर, एंटीबायोटिक्स, एंटी फंगल्स, ये सारे जेल्स, लोशंस, पोशंस उनके भरोसे नहीं रह सकते. सो मेंटेनिंग हाइजीन एंड टेकिंग केयर ऑफ दैट जर्म्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. 4. मेक श्योर दैट यू आर आयनिंग योर अंडीज प्रॉपरली प्रायर वेयरिंग. आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बोल रहे हैं, लेट मी एक्सप्लेन. तो देखो ये हॉट एंड ह्यूमिड एनवायरमेंट में ऐसा कभी नहीं होने वाला है, वेदर यू आर ड्राइंग इट इनसाइड योर बाथरूम और अंडर द सन. सन कभी पूरा नहीं आने वाला है, वेदर कभी भी पूरा, ह्यूमिडिटी आपकी पूरी नहीं जाने वाली है. तो उसकी वजह से क्लोथ्स टेंड टू होल्ड लॉट ऑफ मॉइस्चर इंक्लूडिंग कॉटन क्लोथ. तो ये फिर अगर ऐसा रहेगा कि थोड़ा थोड़ा भीगा हुआ है देन अलॉन्ग विथ वजाइनल डिस्चार्ज डाउन देयर ट्रैप एंड होल्ड लॉट ऑफ मॉइस्चर. तो उसकी वजह से इरिटेशन, वेटनेस और फिर वहां से ही सारी साइकिल स्टार्ट होती है. ठीक है, सो मेक श्योर दैट यू आर प्रॉपरली आयनिंग देम प्रायर वेयरिंग. थैंक मी लेटर. आई माइट साउंड रिपीटेटिव बट मेक श्योर दैट यू आर अवॉइडिंग एनी टेलकम पाउडर, जेल्स, लोशंस, पोशंस, शावर जेल्स, शेविंग फोम्स,
वजाइनल वॉशेस, कोई से भी वॉश वहाँ पे यूज मत करो. दिस एरिया इज रियली रियली सेंसिटिव एंड इट हैज इट्स ओन पीएच विच इज एसिडिक इन नेचर बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ लैक्टोबैसिलाई दैट प्रोड्यूसेस लैक्टिक एसिड. अगर आप कोई सा भी प्रोडक्ट यूज करने जाओगे तो उसकी पीएच अलग होगी, दैट कैन हैम्पर द नेसेसरी एसिडिक पीएच डाउन देयर. आई डोंट नो व्हाई आई एम ब्लैबरिंग दिस टू मच. आई हैड अ सर्जरी लास्ट नाइट सो आई वॉज वाइड अवेक अप एंड अंटिल मिडनाइट. दिस इज योर जेंटल रिमाइंडर टू स्लीप ऑन टाइम एज वेल. मैं बिना मतलब के एक मिनट भी ज्यादा नहीं जगती रहती हूँ रात को, बट इट वॉज नेसेसरी थिंग फॉर माई पेशेंट. इट वॉज इमरजेंसी सर्जरी सो येस. आह थैंक यू सो मच फॉर बेरिंग इट विथ मी. सो येस, मेक श्योर दैट यू आर अवॉइडिंग एनी काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स डाउन देयर. For washing your undies also, if that is possible, use the plant-based detergent powders and wash them properly with boiling hot water or at least warm water and dry properly prior wearing. So I hope that this video was helpful. Make sure that you are sharing this with your girls and your best friends and your circle, with your mothers and everybody out there to spread the word, and I'll see you in my next one for sure. I love you.